तो शौक के लिए परिंदे का काफ़ी अच्छा कबूतर है। कौन सी नस्ल है ये? टैडी कबूतर है। टैडी कबूतर है माशाल्लाह, काफ़ी अच्छा परिंदा। देखें आँख काफ़ी साफ आँख में। ये जी पर्पल है, देखें जी बेहतरीन कबूतर है। क्या डिमांड है इसकी? इसकी डिमांड 2000 है। 2000 रुपये। देखें जी ये नारा जी, ये परिंदा माशाल्लाह। इसके अलावा कौन कौन से कबूतर हैं आज? ये वाले हैं कबूतर। यहाँ क्या रेट है? ये कुछ 1500 के है, कुछ 1000 रुपये पर है। इस तरह इस तरह आज ठीक हो गया। भाई के पास काफ़ी बेहतरीन कबूतर होते हैं। इसके अलावा अगर बच्चे वगैरह चाहिए हो किसी को मिल जाएंगे? बच्चे फ़िलहाल तो नहीं हैं, तो अभी बच्चे बुकिंग में हैं। बुकिंग पे हैं? ठीक, फ़ोन नंबर अपना शेयर कर दें। 0323485286। ठीक हो गया। नाम भी बता दें। आफ्ताब आफ्ताब भाई का नाम है। भाई से रब्ता करके ले सकते हैं माशाल्लाह, काफ़ी अच्छे कबूतर हैं जी। ये दोस्तों एक कबूतर है जो शौक में है माशाल्लाह, शौक करें कबूतर बड़े होने का तरीका चेक करें, काफ़ी बेहतरीन कबूतर है। आप भाई से रब्ता करके ले सकते हैं। ये दोस्तों शौक करें इस परिंदे का, बेहतरीन परिंदा है। ये भी टैडिया में से है जी। ये भी टैडिया में से है। इसकी क्या डिमांड है? ये 3000 रुपये का एक पीस। 3000 रुपये का पीस। ये देखें जी माशाल्लाह, जोड़ा 5000 का। काफ़ी अच्छा कबूतर है। जोड़ा 5000 रुपये का आपको मिल जाएगा। इसकी मादी भी है, वो भी मादी भी अभी भाई साहब है कबूतर, बहुत अच्छा कबूतर। ये दोस्तों ये मादी है उस कबूतर की। ये लगा हुआ जोड़ा? जी, जोड़ा लगा हुआ। ये पर्पल है। भाई ने रेट बता दिया, नंबर भी शेयर कर दिया, भाई से रब्ता करके ले सकते हैं माशाल्लाह, काफ़ी बेहतरीन कबूतर भाई के पास होते हैं। देखें ये दोस्तों शौक के लिए परिंदों का बहुत मुश्किल से यहाँ पे अच्छे परिंदे नज़र आए हैं। देखें जी काफ़ी बेहतरीन परिंदे हैं, बहुत मुश्किल से यहाँ पर नज़र आए। तभी भाई से पूछते हैं क्या रेट है इनके, क्या हिसाब है, सारा बुक करते हैं। ये दोस्तों शौक के लिए परिंदों का माशाल्लाह बेहतरीन परिंदे हैं। ये देखें जी ये परिंदा, ये नारा मादी है। मादी है, फीमेल है। ये दोस्तों ये नारा इसका। ये देखें इसको थोड़ी सी हल्की सी कसर है, पुराना। ठीक है। हाँ, ये जोड़ा मिलेगा 2500 रुपये का। 2500 रुपये का जोड़ा। जी। नहीं दोस्तों सिर्फ 2500 रुपये का जोड़ा, और बहुत मुश्किल से यहाँ पे इस तरह कबूतर आज मिले हैं। आज कबूतर यहाँ पे आए नहीं है। देखें जी एक और कबूतर का शौक करा रहे हैं। 10 पर साफ हुए हैं, अभी ये बच्चे हैं। काफ़ी बेहतरीन परिंदा है। इसकी क्या डिमांड है? ये भी पेड़ है। ये भी जोड़ा है। 2 जोड़े हैं भाई के पास। देखें जी ये देखें ये जोड़ा कितना का? ये 2000 का। ये 2000 का जोड़ा। ठीक हो गया। देखें जी अपना फ़ोन नंबर शेयर करते हैं। 0320 43 30 323। नाम क्या आपका? अब्दुल। अब अगर किसी को बच्चे वगैरह चाहिए उनके भी मिल जाएंगे। ठीक है देखें माशाल्लाह काफ़ी अच्छे कबूतर हैं, आप पैसे रब्ता करके ले सकते हैं। दोस्तों शौक के लिए परिंदों का काफ़ी बेहतरीन परिंदे हैं यहाँ पे भाई के पास। देखें जी गोल्डन भी है अभी। जब एक से तो भाई से पूछते हैं कौन कौन सी नस्ल है, क्या डिमांड है, सारा आपको बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मुख्तलिफ रेट है, नस्ल कौन कौन से हैं इनमें? गोल्डन है, टैडी हैं, मैडो वाले हैं, फ्रोस्पुरी कबूतर हैं। क्या रेट है इनके? कोई 2000 का, कोई 2500 का, कोई 1500 का। ये गोल्डन का क्या रेट है? इसका 2000 रुपये। इसका 2000 रुपये। इसका शौक करा दो। ये दोस्तों शौक के लिए परिंदे का ये परिंदा ही देखें बेहतरीन परिंदा। 2000 रुपये फाइनल क्या हो जाएगा इसका? यार ये फाइनल ही है। फाइनल है 2000 रुपये। ठीक हो गया। देखें जी ये देखें नहीं दोस्तों ये परिंदा है कौन सी नस्ल में? यार ये मैरो वाले कबूतर हैं। मेरे वाले कबूतर है। ये देखें
ये नारा मादी है, मादी है मादी है, ये देखिए ये मादी है माशाल्लाह। इसका क्या रेट होगा? या ये 2500 रुपये की मादी है, 2000 रुपये की 2000 रुपये की फाइनल दे देंगे। ये दोस्तों 2000 रुपये की फाइनल दे देंगे। अपना फ़ोन नंबर शेयर कर दें। 0308 42 पूरा 319। 40 पूरा 319। नाम क्या है आपका? मेरा नाम राना हसन। नाना ऐसा अगर बच्चे वगैरह चाहिए हो किसी को मिल जाएंगे? मिल जाएंगे वो भी यार, कोई रब्ता करेगा तो इंशाल्लाह मिल जाएगा। ठीक हो गया माशाल्लाह। काफ़ी अच्छे कबूतर आप पैसे रब्ता करके ले सकते हैं। इनके अलावा नीचे वालों का क्या रेट है? यार ये आम कबूतर हैं, बकरे बुकरे हुए हैं, कोई 200 का, कोई 300 का, 200-300 रुपये का। 350 का ऐसा। ठीक हो गया माशाल्लाह। ये भी काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छी हालत में आप पैसे रब्ता करके ले लीजिए भी लेते हैं। तो शौकीन परिंदों का काफ़ी अच्छे परिंदे हैं भाई के पास। पूछते हैं कौन सी नस्ल में इनमें क्या डिमांड है, क्या हिसाब किताब है, सर आपको बताते हैं। तो भाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। नाम क्या आपका? हमजा भाई। कौन कौन सी नस्ल है इनमें? ये टैडी है, शेडिंग है। क्या डिमांड है? ये दे देंगे 3500 पर दे देंगे। 3500 रुपये पर पीस दे ये दें। 2 भाई हैं, ये सगे भाई हैं। ये जो सामने आपस में लड़ रहे हैं सगे भाई हैं। ठीक हो गया। काफ़ी अच्छे कबूतर हैं, ज़रा शौक करा दें। ये दोस्तों शौक करें। ये कौन से टैडी हैं? ये भाई मिक्स ही बने हुए हैं, चौधरी वालों का और बोस की आंखों की माती थी उसके साथ ये। ठीक हो गया। ये ब्रीडर में है या उड़ते हैं आपके पास? नहीं, ये ब्रीडर भी हैं, उड़ते भी हैं। उड़ते भी हैं। क्या टाइमिंग निकाली है? ये फैसलाबाद में हमने दिए थे, इसके बहन भाई दिए थे। फैसलाबाद में वो अच्छे हो रहे हैं, मतलब कि बाजियों में अच्छे। बाजी में टाइमिंग दिखाई है उन्होंने। ठीक हो गया। नंबर नंबर क्या डिमांड फाइनल क्या हो जाएगी इसकी? ये आपको भाई दे देंगे हम 3000 300 रुपये 3000 के पर के साथ। 3000 रुपये पर पीस के साथ। इसके अलावा आपके पास इनके और भी पड़े हुए हैं बहन भाई वगैरह? काफ़ी पड़े हुए हैं। अगर 50-60 बच्चे वगैरह किसी को चाहिए हो? नहीं, बच्चे नहीं है, 10 पर साफ ही हैं। 10 पर साफ बच्चे हैं। अभी ये ना जोड़े तोड़े हुए थे, ठीक है। तो ये बड़े ही हैं, छोटे बच्चे नहीं। ये देखिए जी, ये दोनों भाई हैं। ये वाला ये वाला और दूसरा है वो है जी। एक हो गया कहाँ है? ये दोस्तों ये कबूतर है। ये कौन सी नस्ल है? ये भी टैडी है, ये भी टैडी ये है। भी इनमें से निकला होगा। इनमें से निकला सारा ये ठीक। ये देखिए जी। इसकी क्या डिमांड है? ये भी 3500। यही 3500 का मिलेगा। ये ब्रीडर है या भी उड़ता है? नहीं, ये ब्रीडर भाई, ये ब्रीडर भी हैं, उड़ते भी हैं, मतलब कि इन्होंने अपना जो है ना काम दिखाया है। काम भी दिखाया हुआ है और ब्रीडिंग भी कर रहे हैं। जी। ठीक हो गया माशाल्लाह। काफ़ी अच्छे कबूतर हैं, आप भाई से रब्ता करके ले सकते हैं। अपना फ़ोन नंबर शेयर कर दें। 0301 83 72 517। लोकेशन आपकी क्या है? शादरा। शादरा। ठीक हो गया। ये शादरा भाई की लोकेशन है, भाई से रब्ता करके ले सकते हैं। छोटे परिंदों का माशाल्लाह डैडी परिंदे हैं। ये रहा भाई के पास, देखें पीछे भी हैं यहाँ पे। ये भाई से बात करते हैं कि क्या डिमांड है, सर आप कुछ करते हैं। 50,000 रुपये। 50,000 रुपये का जोड़ा। पूरा 50,000। इनमें ऐसी क्या खास चीज़ है 50,000 की? भाई ये ब्रीड जो है ना बहुत अच्छी ब्रीड है। 2.5-3 लाख रुपये किसी के घर में जाए तो 2.5-3 लाख रुपये की है। किसी के घर में जाए 3 लाख तक मिलती है। हाँ, ये हम शौक ख़त्म करने के लिए शो ख़त्म करने के लिए। और जो नीचे हैं ठीक है भाई, मुख्तलिफ रेट है, इसमें मुख्तलिफ रेट है। रेसर की क्या है? इसकी 10,000 रुपये का जो फैंसी को चाहिए हमारा 10,000 रुपये का उसका कौन सा भाई? 10,000 रुपये का जोड़ा। हाँ जी, ठीक है भाई। ठीक। अपना फ़ोन नंबर शेयर कर दें। मेरा फ़ोन नंबर ले लो 0300 13 13 04 068 29 29 23। 10,000 रुपये। इनके अलावा और कबूतर भी आपके पास हैं? आपके मेरे पास पास हैं और भी हैं, और भी हैं। वो कौन कौन सी नस्ल में है? मुख्तलिफ नस्लें हैं भाई। बस अभी जा रहे हैं हम गाँव वापस, इसलिए हम ये सेल करने लगे हैं। एंड कर रहे हैं, शो ख़त्म कर रहे हैं। हाँ, ख़त्म कर रहे हैं। ठीक हो गया। तो आप भाई से रब्ता करके ले सकते हैं, माशाल्लाह काफ़ी अच्छे रेट हैं। तो आप भाई से रब्ता करके ले सकते हैं और भाई के पास और भी अभी ले सकते हैं। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपका? नाम क्या आपका? नाम मेरा मिट्टू। मिठू भाई, कौन कौन से कबूतर हैं आज आपके पास? मेरे पास सारे ही हैं, सारे ही हैं। गले मिले मिक्स है। मिक्स है। क्या डिमांड क्या है? इनकी डिमांड 700 रुपये जो उनका मर्जी ले 700 रुपये जौन सा मर्जी ले लें, कौन सा मर्जी ले नीचे भी ऊपर भी। नीचे भी। इनमें से अच्छा परिंदा कौन सा है आपके हिसाब से सबसे अच्छा? सारे अच्छे हैं। ठीक हो गया माशाल्लाह। शौक करे परिंदों का, काफ़ी अच्छे कबूतर हैं। मिक्स कबूतर 700 रुपये पर। ठीक हो गया। देखें ये देखें
काफ़ी अच्छे कबूतर हैं, तो आप भाई से ले सकते हैं। अभी भाई का फ़ोन नंबर शेयर करते हैं आपके साथ। देखें ये देखें, अपना फ़ोन नंबर शेयर कर दें। 0322 45442224। बच्चे का अभी आपसे मिल जाएंगे, बच्चे भी मिल जाएंगे, सब कुछ मिल जाएगा। सब कुछ। आपकी लोकेशन क्या होती है? लोकेशन हमारी तेरो। ये लो, ठीक हो गया। भाई से रब्ता करके ले सकते हैं। देखिए काफ़ी अच्छे कबूतर हैं। शौक करें परिंदों का माशाल्लाह काफ़ी अच्छे परिंदे भाई के पास मौजूद हैं। भाई से पूछते हैं इनका क्या रेट है, कौन सा सर आपको बताते हैं। देखिए काफ़ी बेहतरीन परिंदे हैं, भाई से बात वगैरह करते हैं। देखिए नीचे भी भाई के पास काफ़ी अच्छे कबूतर हैं, तो अभी भाई से पूछते हैं कौन कौन सी नस्ल है, क्या हिसाब है। अस्सलाम वालेकुम। नाम क्या है आपका? अली अली भाई, कौन कौन से कबूतर हैं आपके पास? यार सारी हैं, रामपुरी भी हैं, डाकवाले भी, कैरी भी हैं, लाखे इंडियन भी हैं। क्या रेट है? यार ये ऊपर ये 2000 रुपये पा रहा है, नीचे 3000 रुपये पा रहा है। ऊपर 2000 रुपये, नीचे 3000 रुपये। ठीक हो गया। ये जोड़ा है? हाँ ये जोड़ा है, वो ऊपर माती है इसकी, वो बाकी ये मादी है। ठीक, क्या रेट है जोड़े का? जोड़ा यार आपको दे देंगे 6000 रुपये। 6000 रुपये का जोड़ा मिल जाएगा। देखिए माशाल्लाह शौक करें, निकाल के दिखा सकते हैं। चलिए दोस्तों शौक करें। 350 लाखा कबूतर माशाल्लाह काफ़ी बेहतरीन कबूतर है। ये पर्पल है, ये देखिए 6000। इसका फाइनल क्या हो जाएगा? यार 5500 फाइनल हो जाएगा। ठीक है। देखिए जी काफ़ी अच्छे कबूतर हैं आपके पास। इसके अलावा बच्चे वगैरह भी होते हैं? हाँ बच्चे भी हैं। कौन कौन सी नस्ल है? लाखे लाखे टैलियों के। ठीक, अपना फ़ोन नंबर शेयर कर दें। 0303 46 47 517। ठीक हो गया। भाई से रब्ता करके ले सकते हैं। आपकी लोकेशन क्या है? लोहरी है। ठीक है, आप भाई से रब्ता करके ले सकते हैं। माशाल्लाह कबूतर भाई के पास काफ़ी अच्छे हैं, तो आप भाई से रब्ता करके साथ ले सकते हैं।